दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो के साथ। दोस्तों मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर काफ़ी सारे मैसेज रिसेंटली मिले हैं। जितने भी ज़्यादातर लोग रनिंग करने वाले हैं उनके मैसेज आए हैं कि उनको एक प्रॉब्लम आती है घुटनों के अंदर। जब वो रनिंग कर लेते हैं तो उनके घुटनों से कट कट के आवाज़ आती है। और जो लोग काफ़ी लंबे समय से रनिंग करते हैं तो उनके घुटनों में एक स्टिफनेस आ जाती है, उनके घुटने दर्द करने लगते हैं और जब वो सीढ़ियाँ वगैरह चढ़ते हैं तो उनके घुटनों में दर्द होता है। ये प्रॉब्लम ज़्यादातर उन लोगों के साथ आती है जो रनिंग करते हैं। दूसरा, जिनकी थोड़ी सी एज हो जाती है और कार्टिलेज जिनकी कम हो जाती है उनके घुटनों में भी ये प्रॉब्लम आती है। इसके लिए एक प्रोडक्ट आता है, वो मैं आपको बताऊंगा कहाँ से आपको मिलेगा, कैसे इसका इस्तेमाल करना है और कितने दिन में आपको उससे रिजल्ट मिल सकते हैं। दोस्तों इससे पहले आगे का वीडियो जान रखूँ आपसे रिक्वेस्ट जरूर करूंगा कि चैनल यदि आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो आपको मिलते रहें। जब भी आपको घुटनों के अंदर या किसी दूसरे जोड़ के अंदर ऐसी प्रॉब्लम आती है, घुटनों से या जोड़ों से कट कट की आवाज़ आती है, तो इसका सबसे पहला रीजन होता है कि आपकी जो कार्टिलेज है, जोड़ों के बीच में एक लिक्विड होता है, वो आपका कम हो गया है जिसकी वजह से घुटने आपस में टकराते हैं, या आवाज़ आती है। दूसरा, कई बार जोड़ों के अंदर स्टिफनेस हो जाती है, इन्फ्लामेशन हो जाती है, ज़्यादा उनको ओवर यूज करने की वजह से या ज़्यादा प्रैक्टिस की वजह से तब भी ऐसा हो सकता है, जिसकी वजह से जो जोड़ होते हैं वो बहुत क्लोज आ जाते हैं, उसकी वजह से भी ऐसा हो सकता है। इन दोनों चीज़ों के लिए, कार्टिलेज को प्रिवेंट करने के लिए और स्टिफनेस को कम करने के लिए, एक अमीनो एसिड होता है जो बॉडी में भी बनता है, ग्लूकोजामाइन। लेकिन जो लोग बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, कई बार वो सफिशिएंट नहीं होता या फिर कई बार एज होने की वजह से वो शरीर में उतना नहीं बन पाता, जिसकी वजह से ऐसी प्रॉब्लम आती है। तो आप क्या कर सकते हैं, किसी भी मेडिकल की शॉप पे जाकर के आपने ग्लूकोजामाइन की टेबलेट लेनी है। आप क्या कर सकते हैं, इसमें दो तरह के आपके पास ऑप्शन है। एक तो आप सिर्फ ग्लूकोजामाइन ले सकते हैं। दूसरा आप क्या कर सकते हैं, आपको मार्केट में कुछ ऐसे बने बनाए सप्लीमेंट भी मिल जाएंगे जिनके अंदर ग्लूकोजामाइन, कैल्शियम और विटामिन D3 ऐसी कई चीज़ें मिलाकर के वो बनाए जाते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें जोड़ों को ठीक रखने में हेल्प करती हैं, तो उनका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। लेकिन जो पहला ऑप्शन है वो आपको काफ़ी सस्ता पड़ेगा। ग्लूकोजामाइन अगर आप अकेले लेकर के आओगे तो आपको 50-60 रुपए में 100 रुपए तक मिल जाएगी। लेकिन अगर आप किसी ब्रांडेड कंपनी का सप्लीमेंट लेते हैं तो वो आपको 300-400 रुपए में मिलेगा। दोनों ही ऑप्शन आपके पास है। अगर आपको भी ऐसी प्रॉब्लम आती है तो आप इस चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी आपको जानकारी चाहिए, कुछ भी आपके सवाल रहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट के जरिए जरूर पूछिए। एक और जानकारी के साथ दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए हमें इजाजत दें।